नमस्ते दोस्तों, मैं पिंकी सिंह आप सभी लोगों के आपके अपने YouTube चैनल ब्यूटी गर्ल में आपका स्वागत करती हूँ। मैं आज आपको बताने वाली हूँ ब्लीच के बारे में। जो लड़के लड़की गोरा होने के चक्कर में मार्केट से ब्लीच लेके आते हैं या स्टोर से ब्लीच लेके आते हैं, उससे अपने फेस पे लगाते हैं, उससे स्किन सेंसिटिव और जला देती है स्किन को। इससे अच्छा मैं आपको नेचुरल ब्लीच बताती हूँ, उससे भी अच्छा ग्लो आएगा। दोस्तों आप जरूर प्लीज आप वो मत करिएगा, ये करके देखिएगा। आधा टुकड़ा आलू लीजिएगा और आधा टमाटर का लीजिएगा, आधा टुकड़ा, और इतना पपीता का टुकड़ा लीजिएगा। तीनों को मिला के पेस्ट बनाइएगा। और जो मिल्क पाउडर आता है वो भी लीजिएगा। चारों को मिला के अच्छा सा लेप बना लीजिएगा। लेप बना के पूरे फेस पे लगा के आधे घंटे तक छोड़ना है। आधे घंटे के बाद में आप धुल लेना। धुल के फिर आप देखोगे कि आपकी स्किन में ब्लीच से भी अच्छा ग्लो आएगा। दोस्तों आप एक बार आप अप्लाई करिएगा और फिर आप मुझे जरूर बताइएगा। आपको अगर ये अच्छा लगे तो आप जरूर मुझे बताइएगा कमेंट करके। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में।